إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا شيء عجيب وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم إلى آخر الآية رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں ہر طرح کی تعریف ہر طرح کی بڑائی ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے جس نے قرآن مجید میں 10ویں پارے کی سورۃ توبہ کی اس آیت میں یہ بیان کیا ہے ان عدۃ الشہور بے شک مہینوں کی گنتی اللہ عز و جل کے پاس لوح محفوظ میں 12 ہے ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض اور یہ جو گنتی ہے یہ اس دن سے ہے جس دن اللہ نے زمین اور آسمان کو بنایا اس دن سے ہی مہینوں کی گنتی 12 اللہ نے بنائی ہے منہا 4 حرم ان 12 مہینوں کے اندر 4 مہینے حرمت والے ہیں احترام والے ہیں اور شکر ہے اس اللہ عز و جل کا اس میں اس کا جو پہلا مہینہ ہے ترتیب کے اعتبار سے اس میں میں اور آپ داخل ہو چکے ہیں 4 مہینے جس کا ذکر قرآن کی اس آیت میں اللہ عز و جل نے کیا ان لفظوں کے ساتھ منہا 4 حرم 4 مہینے حرمت والے ہیں اور حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لفظوں کو بیان کیا ان الزمان استدار کہیت یوم خلق السماوات والارض بے شک زمانہ دوبارہ گھوم کر ویسے ہی آ چکا ہے جیسے اللہ عز و جل نے اسے پیدا کیا تھا اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کی شرح بیان فرمائی مہینے 12 ہیں اس میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں سلاسن متوالیات 3 مہینے لگاتار آتے ہیں ایک کے بعد لگاتار 3 مہینے حرمت والے ہیں وہ 3 میں پہلے مہینے میں اور آپ آ چکے ہیں ذوالقعدہ
ज़ुलहज्जा मुहर्रम तीन लगातार हैं और मैं और आप इसलिए मैं ये बोल रहा हूं, मैंने 10 मर्तबा कम से कम इस मिंबर पर ये आयत मैंने पढ़ी है और इस आयत का मैंने तर्जमा कहा है, मगर आज वक्त है, शव्वाल खत्म हो चुका है, ज़िलक़ादा शुरू हो चुका है, इंशाअल्लाह अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने अगर चाहा तो फिर इंशाअल्लाह एक महीने से भी कम की मुद्दत में मैं और आप इंशाअल्लाह अरफा के रोजे को और अरफा के दिन को पाएंगे। एक महीना भी नहीं है, अरफा के रोजे के लिए, अरफा के दिन के लिए, ईद उल अज़हा के लिए एक महीने से भी कम की मुद्दत अल्हम्दुलिल्लाह बाकी है और मैं और आप दाखिल हो चुके हैं। हमें मालूम होना चाहिए कौन से महीने में मैं जी रहा हूं, कौन सा महीना शुरू हो चुका है। यह जुमा के खुतबों का एक मकसद है कि मैं जुमा के मिंबर से आपको बताऊं यह महीना चल रहा है, रमजान मुझे बोलने की जरूरत नहीं, आप मालूम कर लेते हैं। जी हां, मगर यह ज़िलक़ादा है, रजब है, जुमादुल उला है, जुमादुल आखिर है, ये सारे महीने हमारे सर के ऊपर से चलते हैं, हमें पता भी नहीं चलता कि मैं और आप कौन से महीने में। यह ज़िलक़ादा का महीना है और तकरीबन 10 दिन होने के करीब भी हैं, ज़िलक़ादा के महीने के करीब करीब 10 दिन होने के करीब भी हैं, एक महीना करीब करीब बाकी है। जो चार हुरमत वाले महीने हैं, अल्लाह ने जिसे इज्जत दी है, अल्लाह ने जिन महीनों को हुरमत वाला बनाया है, इसके बाद ज़िलहज्जा का महीना है और हमारा ये साल खत्म हो जाता है। फिर मुहर्रम का महीना है, नया साल का आगाज होता है। फिर अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक बीच में आता है वह रजब का महीना है। अल्लाहु अकबर। बैना जुमादा व शाबान, बैना जुमादा व शाबान, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये पाक अल्फाज हैं, वो जुमादुल आखिर और शाबान के पहले जो महीना आता है वो रजब का महीना, ये भी हुरमत वाला है। ये अल्लाह की शान है मेरे भाई, जिस वक्त को चाहे, जमाने के जिस टाइम को चाहे, अल्लाह इज्जत बख्श दे टाइम को, और अल्लाह ये कहे कि ये हुरमत वाला टाइम है, और हमें अल्लाह ने यह ताकीद की है इन महीनों के अंदर अपने आप पर जुल्म ना करो। मैं अल्लाह से भीख और दुआ दोनों एक साथ मांगकर आगे इस खुतबे को लेकर जाऊंगा। जुल्म से मुराद यह है अल्लाह की नाफरमानी इस महीने के अंदर ना करो, अल्लाह हमें नाफरमानी से बचाए, फजर की अल्लाह हमें पाबंदी अता फरमाए, इन महीनों में नहीं हर वक्त अल्लाह पाबंदी अता फरमाए, बिलखसूस रमजान के बाद जो वैसे भी मेरे भाई अजान नहीं हो रही है, किसी को ऐसे ही उजर, अजान तो हो रही है लाउड स्पीकर में नहीं हो रही है, फजर की अजान इस स्टेट के अंदर हो रही है मगर लाउड स्पीकर में नहीं हो रही है, यह भी किसी को बहाना हो सकता है। अल्लाह ये सारे लंगड़े लूले बहानों से मुझे और आपको बचाकर अल्लाह बाजमात नमाज फजर पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह की शान है, अल्लाह तबारक व ताला ने रमजान के महीने को एक इज्जत दी है, नुज़ूल कुरान का महीना, सारा महीना आपने अल्हम्दुलिल्लाह उसके बारे में सुना है। अल्लाह अज़्ज़ा व जल की ये शान है, अल्लाह तबारक व ताला ने 10 रातों की कसम खाई और साथ में अल्लाह ने यह भी कहा जुफ्त और ताक की कसम, कैसा लफ्ज है अल्लाह का, वल फज्र व लयालिन अशर व शफ़ई वल वतर, क्या लफ्ज हैं कुरान मजीद के, वल फज्र कसम है फजर की, व लयालिन अशर कसम है 10 रातों की, व लयालिन अशर व शफ़ई वल वतर, इसके बाद जो टुकड़ा है इसका माना जानते हैं, व शफ़ई वल वतर कसम है जुफ्त की और कसम है ताक की, नहीं समझे आप, कसम है जुफ्त और ताक की जी, वह शफ़ वल वतर यह भी नहीं समझे, मैं जानता हूं 5% आबादी होगी इसमें जो इतनी अच्छी उर्दू को समझ रही होगी, 95% लोग नहीं समझे होंगे। जुफ्त आप किसे कहते हैं भाई, 2 नंबर हैं, 4 नंबर हैं, 6 नंबर हैं, 8 नंबर हैं, ये जुफ्त हैं, और ताक किसे कहते हैं, 1 नंबर है, 3 नंबर है, 5 नंबर है, ये ताक है, इसीलिए ताक रहते हैं हम उसे कहते हैं। अल्लाह ने कहा ये 10 रातों में इसके जुफ्त की भी कसम है और उसकी ताक की भी कसम है। अल्लाहु अकबर। अल्लाह ने इज्जत दी इन 10 रातों को, अल्लाह ये 10 रातें हमें पाने की तौफीक अता फरमाए। और हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसलिए कि ये महीने में शायद इसके बाद मेरा जो जुमा होगा वह हज के बाद ही होगा इंशाअल्लाह, जी मेरा जो इंशाअल्लाह जुमा होगा वो हज के बाद होगा, मेरी जिम्मेदारी बहैसियत खतीब इन वक्तों को, इन अय्याम को सामने रखते हुए जो अल्लाह ने मुझे जिम्मेदारी दी है मैं वो अदा करना चाहता हूं। इन 10 रातों के बारे में जो इंशाअल्लाह 20 दिनों के बाद करीब करीब शुरू, अभी से इरादा करें, अभी से इरादा करें, सुभान अल्लाह,
जो 20 दिनों के बाद करीब करीब शुरू होने वाले हैं, एक तारीख से लेकर 10 तारीख तक जिनकी कसम अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने खाई है, सुभान अल्लाह, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन 10 रातों के बारे में, दिनों के बारे में यह हदीस बयान फरमाई, अफ़ज़लु अय्यामिद्दुनिया, अफ़ज़लु अय्यामिद्दुनिया, सारी दुनिया में रमजान से बढ़कर, रमजान से ज्यादा फजीलत वाले अगर कोई दिन है, ये 10 दिन है, सुभान अल्लाह। और मैं आपसे अपने आप को पूछ लो, इतनी अहमियत जो अल्लाह ने बयान की, रसूलुल्लाह ने बयान की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन 10 दिनों में 10% भी हमारे जहनों में यह अहमियत नहीं होती, रमजान की होती है, रमजान के आखिरी अशरे की होती है। रातों में सबसे अफजल रात सुभान अल्लाह व लैलतुल कदर है, और दिनों में सबसे अफजल दिन, जी दिनों में सबसे अफजल दिन, हजरत अटक गए, लुखमा दो हजरत को, दिनों में सबसे अफजल दिन अरफा का दिन है, अल्लाह अकबर, यह सबसे अफजल है। और जब जब भी यह हदीस हम पढ़ते हैं अरफा के बारे में, हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं, रोंगटे खड़े हो जाते हैं। अशास अकबर लफ्ज है हदीस, अशास अकबर, अकबर कहते गुबार वाला, गुबार कहते धूल को, किसे कहते, धूल, कपड़ों में धूल लगी हुई है। अशाद कहते कटिंग सही नहीं है, बाल परागंदा हैं, सही से क्राफ्ट किए हुए नहीं हैं, सजाए हुए नहीं हैं, परागंदा बाल, धूल में लपेटे हुए कपड़े, ये मैदान अरफात में लाखों की तादाद में ये हाजी क्यों जमा हुए हैं, ये सवाल अल्लाह करेगा फरिश्तों से, ये सवाल अल्लाह अज़्ज़ा वजल करेगा फरिश्तों से, अशास अकबर ये हालत में क्यों यहां आए हुए हैं, लाल हो गया है इनका एहराम, सुभान अल्लाह, धूल लग लग कर एहराम लाल हो गया है, कोई हाजी ऐसे भी हैं चल चल कर रान छिल गई है, सुभान अल्लाह, इस हाल में ये क्यों जमा हुए हैं। फरिश्ते कहते हैं तेरी मगफिरत को पाने के लिए, तेरी मगफिरत को पाने के लिए। अल्लाह फरिश्तों से कहता तुम गवाह रहना, मैंने सबको माफ कर दिया है, तुम गवाह रहना, मैंने सबको माफ कर दिया है। दिनों में सबसे अफजल दिन मेरे भाई सुभान अल्लाह, यह अरफा का दिन है, और यह 10 दिनों में हमें मिलने वाला है। अल्लाह अज़्ज़ा वजल इसमें आगे रखना है, पीछे रखना है, कौन सा रोजा है, ये झगड़ों से बचकर अल्लाह इसकी रूहानियत को पाने की अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। हम जाहिर पर बहुत जा रहे हैं, जाहिर बहुत नुमाया है हमारा, हमारा बातिन अंदर से काला पड़ गया है, हमें ये दिन है, आगे है, पीछे है, अंदर की जो रूह है, डॉक्टर इकबाल ने कहा सुभान अल्लाह, रह गई रस्म अजा रूहे बिलाली न रही, रह गई रस्म अजा, मैं मक्के की तरह अजा दे रहा हूं, मेरी अजा मदीने की तरह हो रही है, मैं बैतुल मुकद्दस की तरह अजा दे रहा हूं, नकल हमारी चल रही है, हमारी अजानों में किसी की नकल है, मगर जो रूहानियत हजरत बिलाल की अजान में थी, वो रूहानियत से हमारी नमाज और हमारी अजान खाली है मेरे भाई। अल्लाह हमें रूहानियत का इंसान बनाए, अंदर से स्ट्रांग बनाए, बाहर से तो हैं बहुत सारे लोग, अल्लाह अंदर से मजबूत बनाए, तभी हम हालात का मुकाबला कर पाएंगे। अल्लाह अज़्ज़ा वजल ये 10 रातों को अल्लाह ने इज्जत बख्शी है। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, इन 10 रातों का जो कुछ आमाल अल्लाह ने हमें करने के लिए कहे हैं, अल्लाह हमें करने की तौफीक अता फरमाए। इनमें मेरे भाई जगहों के अंदर, मकामात के अंदर अगर अल्लाह ने इज्जत बख्शी है, वो भी अलग अलग जगह हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक प्यारी सी हदीस है, ला तुशद्दुर रिहाल इल्ला इला सलासति मसाजिद। मैं एक पैगाम, आज मेरे जुमा का उन्वान है पैगाम हज, एक एक पैगाम मैं देता जाऊंगा जी, मैसेज, उससे निकलने वाला जो मैसेज है उसे मैं देने की कोशिश करूंगा। ये एक पहला पैगाम है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला तुशद्दुर रिहाल इल्ला इला सलासति मसाजिद, सवारी बांधी नहीं जाएगी, सफर का इरादा इबादत की नीयत से नहीं किया जाएगा, मेरे लफ्जों को समझिएगा, सफर का इरादा इबादत की नीयत से, इबादत की नीयत से नहीं किया जाएगा, मगर सिर्फ 3 मस्जिदों की तरफ आप जा सकते हैं, उसकी तरफ सवारी बांधी जा सकती है, टिकट लेकर सफर किया जा सकता है, सुभान अल्लाह। एक मस्जिद, अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मस्जिदुल हराम, कौन सी मस्जिदुल हराम, हुरमत वाली मस्जिद, सुभान अल्लाह, बैतुल्लाह, कहीं अल्लाह ने इसका नाम ये दिया है,
बैतुल्लाह अल्लाह का घर, सुभान अल्लाह। उर्दू जबान वाले कहते खाने काबा, जी खाने काबा, सुभान अल्लाह। इसकी तरफ, इस मस्जिद की तरफ हम जा सकते हैं इबादत की नीयत से, सुभान अल्लाह, पहला है। दूसरा, बहुत सारे लोग हज करके मदीना गए बगैर वापस आते हैं, उनकी जरूरत है। हज का ताल्लुक मदीने से कुछ भी नहीं है, हज का ताल्लुक मदीने से कुछ भी नहीं है। अगर मदीने से हज का ताल्लुक होता तो फिर अल्लाह के रसूल मदीना छोड़कर मक्का हज करने के लिए क्यों आते? आज हजारों लोग मदीने से सफर करके मक्का हज करने के लिए क्यों आते हैं, मदीना छोड़कर क्यों आते हैं? भाई, हज का 100% ताल्लुक मक्के से है, मक्के से है जी, याद रखें। अलग अलग फजीलतें, अलग अलग फजीलतें लोगों ने बना रखी हैं, मत बनाइए, डरिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेकर झूठ बोलने से डरिए, इसलिए कि यह ठिकाना जहन्नम में बनाने के बराबर है। दूसरी मस्जिद, अगर कोई जा रहा है मदीने की तरफ, वहां जाने का मकसद यह हो कि मैं मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ूंगा इंशाल्लाह, दिमाग में नीयत यह हो, जी हां, वो मस्जिद ही मेरी मस्जिद, अल्लाह के नबी, इसीलिए यह हुक्म दिया गया है। अब जब जाएंगे सबसे पहले अगर नमाज फर्ज चल रही है वो पढ़ लीजिए, अगर फर्ज नहीं चल रही है दो रकत तहियतुल मस्जिद पहले पढ़ेंगे आप, बाद में आप कब्र के पास जाएंगे, बाद में आप सलाम पढ़ेंगे। पहला तुम्हारा मकसद, नीयत, जहन में ये बात होनी चाहिए, ये सेकंड मस्जिद है, अल्लाह ने इसे ये मकाम अता फरमाया है। जे कितनी नमाजों का सवाब है वहां, एक नमाज मस्जिद नबवी में अगर हम पढ़ते हैं तो कितनी नमाजों का सवाब है, कितनी नमाजों का सवाब है जी। फिर लुकमा दो मौली साहब को, जुमा का खुतबा है, तरावी के बाद का दर्स नहीं है, मैं ही बोलता हूं, 1000, 1000 कितना, 1000। अब मंतिक बोलने वाले, मंतिक समझते हैं, किसे बोलते हैं मंतिक, मदरसों में यह पढ़ाई जाती है, यहां धुआं आ रहा है इसका मतलब है यहां आग लगी हुई है, आग नजर नहीं आ रही, धुआं देखकर समझ लो आग नजर आ रही है। यह मैं मंतिक का शुरुआती आपके सामने जुमला कह रहा हूं। अल्लाह के रसूल की एक दूसरी हदीस को लेकर आते हैं, ऐ अल्लाह, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ मांगी, ऐ अल्लाह तूने मक्के में जितनी बरकत रखी है मदीने में उसे डबल कर दे, मदीने में डबल कर दे। अब इसको सामने लाकर यह कहते हैं अगर वो बरकत नमाजों में लेकर जाए, मक्के में एक नमाज 1,00,000 के बराबर है तो मदीने में डबल है, क्या दिमाग है देखो, सुभान अल्लाह। नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक नमाज मेरी इस मस्जिद में 1000 है। मगर आज के उलमा का, कुछ उलमा का, सारे नहीं है, कुछ उलमा का यह दिमाग है डबल होती है हर चीज मक्के से मदीने में, इसलिए यहां 2,00,000 है। अल्लाहु अकबर, अल्लाह अज्जवजल हिदायत अता फरमाए, अल्लाह अज्जवजल हिदायत अता फरमाए। तीसरी मस्जिद बैतुल मुकद्दस है, जहां 500 ये अल्लाह ने मकाम अता फरमाया है। इन तीनों मस्जिदों में सबसे नुमाया अगर कोई जगह है, पहले मैं अल्लाह अज्जवजल से दुआ करता हूं, जो लोग गए हैं अगर गलतियां वहां हुई हैं अल्लाह उन गलतियों को माफ फरमाए, अल्लाह उनकी इबादतों को कबूलियत का दर्जा अता फरमाए, जो नहीं जा सके हैं अल्लाह अज्जवजल उनको इतनी ताकत अता फरमाए कि वो वहां जाकर अल्लाह की इबादत करें। हमेशा हमारे उस्ताद मोहतरम, इंतकाल हो गया, फजीलतुल शेख हफीजुर रहमान साहेब आजमी उमरी मदनी रहिमहुल्ला, अब तक मैं हफीजहुल्ला कहता था, अब मैं उनको रहिमहुल्ला कहता हूं। वो हमेशा क्लास में एक लफ्ज कहा करते थे, जिस किबले की तरफ 5 मरतबा हम चेहरा करके नमाज पढ़ते हैं, अल्लाह जिंदगी में 1 मरतबा उसमें नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमा। बड़े लोगों के अल्फाज भी बड़े होते हैं, उनके अल्फाज भी बड़े होते हैं, जिस किबले की तरफ 5 मरतबा रुख करके हम नमाज पढ़ते हैं अल्लाह इतनी ताकत अता फरमा। जो भी हैं, अल्लाह चाहेगा तो किसी को भी अल्लाह ताकत दे देगा, नीयत मजबूत कीजिए इंशाअल्लाह तबारक व तआला। इसमें सबसे अफजल जगहों के एतबार से अगर अल्लाह ने किसी को जगह, किसी जगह को बरकत और फजीलत दी है, वो खाने काबा है, मक्का मुकर्रमा है। उसके बारे में सिर्फ एक ही कुरान मजीद की आयत में पढ़कर, जो हरम है सुभान अल्लाह, उसकी फजीलत बोलकर हज का एक पैगाम आपके सामने मैं इंशाअल्लाह रख दूंगा। खाने काबा के बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में कसम खाई है, वो तीनी व जैतून, सबसे पहले नहीं, मक्के के बारे में, शहर के बारे में, शहर मक्का के बारे में अल्लाह ने कसम खाई, वो तीनी व जैतून, कसम है अंजीर की और कसम है जैतून की, सुभान अल्लाह, व जैतून, व तूरी सीरीन, और कसम है तूरे सेना की, पहाड़ है जी हां, उसकी कसम है। उसके बाद वहादल
بلد الامین اللہ اکبر اس امن والے شہر کی اللہ عز و جل نے قسم کھائی. اگر اللہ کسی کی قسم کھائے وہ چیز بہت بڑی ہے میرے بھائی, وہ چیز بہت بڑی ہے. ایک پیاری سی حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس گاؤں کے بارے میں, ابھی مسجد پر نہیں آیا میں ہوں ابھی مکہ شہر کے بارے میں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا ہے ذہن میں بٹھاؤ اور یہاں سے اس کو لے کر جاؤ. عبداللہ بن عدی بن حمرہ الزہری صحابی کا نام ہے, عبداللہ بن عدی بن حمرہ الزہری رضی اللہ عنہ کا بیان ہے. انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو الحزورہ مقام پر کھڑے ہو کر, مکے کو مخاطب ہو کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث بیان فرمائی. بہت تکلیف دیا مکے والوں نے, مکہ چھوڑ کر جا رہے ہیں, ہمیشہ کے لیے مکہ چھوڑ کر جا رہے ہیں. مکے سے بڑی کوئی جگہ نہیں ہے دنیا میں ہمارے لیے. جب اللہ کے خاطر صحابہ نے مکہ چھوڑ دیا ہے تو دوسری جگہ کیا معنی رکھتی ہے ہمارے لیے, سمجھے میری بات. مکے سے بڑی کوئی جگہ نہیں ہے مسلمانوں کے لیے. جب اللہ کے خاطر, دین اسلام کے خاطر رسول اللہ نے اور صحابہ نے مکہ چھوڑا ہے تو ہم اللہ کے خاطر کسی کو بھی چھوڑ سکتے ہیں, اللہ کے خاطر کسی کو بھی چھوڑ سکتے ہیں. ہمارے پاس اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے اللہ اور اس کے رسول کے مقابلے میں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گئے, 50 پر 3 سال گزارے ہیں وہاں. کتنے؟ 50 پر 3 سال گزارے ہیں. اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام دادا پردادا وہ آئے ہیں یہاں, وہاں پیدا ہوئے ہیں سبحان اللہ, وہ یہاں آئے ہیں, وہاں سے جنریشن چل رہا ہے, مگر مجبور ہو کے نکلے. حزروا یہ نام ہے, حزورہ, وہاں کھڑے ہوئے مدینہ جانے کے راستے میں, مکے کو مخاطب کیا, چہرہ کیا مکے کی طرف. اور یہ حدیث ترمذی کی صحیح حدیث ہے, اللہ کے نبی کی زبان سے یہ لفظ نکلا, واللہ انکی لخیر ارض اللہ واحب ارض اللہ الی اللہ ولو لا انی اخرجت منک ما خرجت. سبحان اللہ, کیا تڑپ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے سے, کیا محبت ہے. آپ کو اس جملے میں پتا چل جائے گا انشاءاللہ. اللہ کے رسول کہتے ہیں اللہ کی قسم, واللہ اللہ کی قسم, انکی لخیر ارض اللہ واحب ارض اللہ, ساری زمین میں اللہ کے پاس سب سے محبوب اور سب سے بہترین جگہ اگر کوئی ہے تو اے مکہ وہ تو ہے. سبحان اللہ, دو لفظ نبی نے کہے, لخیر ارض اللہ واحب ارض اللہ, سب سے بہترین جگہ اور سب سے محبوب جگہ اگر کوئی ہے تو وہ کون سی ہے؟ مکہ ہے. اس کے بعد کا جو لفظ ہے دیکھو نوجوان ساتھیوں, مجبوری کیسے بتا رہے ہیں, اگر تیرے رہنے والے مجھے نہیں نکالتے تو میں کبھی چھوڑ کے نہیں جاتا تجھے, اگر تجھے تیرے رہنے والے مجھے مجبور نہ کرتے, مجھے باہر نہیں نکالتے تو میں کبھی مکہ چھوڑ کر نہیں جاتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت مکے کے ساتھ نبی نے بتا دی ہے. قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ ہے, یہ ایک دوسرا پیغام ہے, حج کو جانے والے لوگوں کو یہ پیغام پہنچائے, اور جو لوگ نہیں پہنچا سکتے ہیں وہ کوئی کلپ ہی ان تک پہنچا دے انشاءاللہ. سورہ حج کی آیت کریمہ ہے, وَمَن يُرِدْ فِيهِ بِإِلْحَادٍ بِظُلْمٍ نُذِقْهُ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ. غور سے سنے اس آیت کو, جو مکہ جا کر اس شہر کے اندر بیٹھ کر وہاں کجروی کرے گا, بے دینی کا کام کرے گا, وہاں جا کر ظلم کرے گا, دو لفظ ہیں قرآن کے, وَمَن يُرِدْ, غور سے سنو جی, سنا نہیں غور سے سنو, ارادہ کرے گا, کام نہیں کر رہا ہے, دماغ میں نیت لے کر آیا وہاں جا کر غلط کام کرنے کی, وہاں جا کر بے دینی کا کام کرنے کی, وہاں جا کر ظلم کرنے کی, اگر اس نے ارادہ بھی کر لیا, قرآن مجید کہتا ہے نذقہ من عذاب علیم, اس کو دردناک عذاب ہم دیں گے. سبحان اللہ, دردناک عذاب دیں گے. وہاں جانے والے سارے حضرات ان تک یہ بات پہنچاؤ, اہل مکہ کی عزت ضروری ہے, اہل مدینہ کی عزت ضروری ہے, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ دکانداروں سے لڑا مت کرو, جھگڑا مت کرو, تھوڑا سا دل بڑا کیا کرو. اہل مکہ کی عزت, اہل مدینہ کی عزت, نبی نے کہا جو مدینے والوں کے ساتھ غلط نیت کرتا ہے وہ زندگی میں ایسے گھل جائے گا جیسا نمک پانی میں گھل جاتا ہے, پتہ نہیں چلتا لوگوں کو, چلے جاتے ہیں بس, کوئی اخلاق نہیں. میں نے کتنی بار کہا, ایک اور استاد زندہ ہیں, 80 پر 7 سال عمر ہے, دعا کیجیے اللہ ان کو صحت عطا فرمائے, شیخ انیس الرحمان صاحب حفیظہ اللہ. ہمارے علماء میں کم علماء ہی زندہ ہیں, اچھے بڑے علماء جن کو ہم کہہ سکتے ہیں. جی ہاں, ابھی جو انتقال ہوئے تھے میں نے 2 جمعہ تقریباً ان کا ذکر کیا ہے. آپ کو پتا بھی نہیں کون شخص ہمارے بیچ میں مرا ہے, ہم جانتے بھی نہیں ہیں. شاید ویسا شخص عبداللہ حیدرآبادی صاحب مدنی حفیظہ اللہ نے باقاعدہ کہا, ہم بڑے بڑے جامعات بنا سکتے ہیں
मदरसे बना सकते हैं, ऐसा एक उस्ताद नहीं ला सकते हम, नहीं ला सकते। लोग जो चले जाते हैं उनका नियमुल बदल रिप्लेसमेंट हमें नहीं मिलता है। एक उस्ताद है, उन्होंने कहा, मैंने इसी मिंबर से कई बार कहा है, वो आज पैगाम हज में वो चीज तुम्हारे सामने कह रहा हूं। चेन्नई से हज को गए, उमरा हज किया, सब फारिग हो गए, वापस जिद्दा में दो आदमी इनके बाजू बाजू बैठे फ्लाइट के अंदर। उन्होंने शेख से पूछा, शेख आपका हज कैसा गया? लोग पूछते हैं ना, और पहला सवाल कहते कितना दिए, कैसा था खाना, अजीब अजीब सवाल लोगों के होते हैं। जी हाँ, पूछा गया कि कैसा गया, शेख ने कहा अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, अल्लाह कबूल फरमाए, हमारे हाथ में इबादत करना है, कबूल करना अल्लाह के हाथ में है, ये एक मोमिन की अलामत होती है, इबादत करने के बाद डरता रहता है, अल्लाह अज्जा वजल कहीं इसे फेंक ना दे हमारे मुंह पर। वो बाजू वाले साहब बोले, मैंने 10 बार कहा यहां से, उन्होंने कहा मैंने एक दुआ बहुत ज्यादा पढ़ी है, मैंने तवाफ में, मशाइर के अंदर, सफा मरवा के पास, मैंने मीना में, मुज़दलिफा में, अरफा में, ये एक दुआ मैंने बहुत ज्यादा पढ़ी है। कौन सी दुआ भाई? जो मेरा खुतबा सुने हैं इससे पहले जानते हैं, वो ला इलाहा इल्ला अंत सुबहानक इन्नी कुंतु मिनद्दालिमीन। गौर से सुनो, ला इलाहा इल्ला अंत, नहीं है कोई माबूद बरहक सिवाय तेरे, इसका उर्दू माना है, ला इलाहा इल्ला अंत, नहीं है कोई माबूद बरहक सिवाय तेरे। अल्लाह से खिताब कर रहा है एक बंदा, सुबहानक, तेरी जात पाक है अल्लाह, तेरे अंदर कोई आयब नहीं है, ला इलाहा इल्ला अंत सुबहानक इन्नी कुंतु, बेशक मैं, माना क्या है इसका, बेशक मैं जालिमों में से हूं, गुनहगारों में से हूं, इन्नी कुंतु मिनद्दालिमीन। एक बड़े पैगंबर ने मछली के पेट में यह दुआ पढ़ी थी, ठीक है, उसने कहा मैंने यह दुआ पढ़ा, मगर उसकी दुआ में तू की जगह पर ता था बस, और कुछ नहीं। उसकी दुआ में क्या था, ये तो आप लेके जाएंगे यहां से, उसकी दुआ में क्या था, ला इलाहा इल्ला अंत सुबहानक, सब सही, ला इलाहा इल्ला अंत सुबहानक इन्नी, ये दुआ नहीं है, उसने ऐसा पढ़ा है, इन्नी कुंत मिनद्दालिमीन, इसका माना होता है अल्लाह तेरी जात पाक है, बेशक तू जालिमों में से है। माना क्या है इसका, ये अरफा में पढ़ के आया है, ये तवाफ में पढ़ के आया है, ये मीना में पढ़ के आया है, अल्लाह तू जालिम है, तू जालिम है, ये बोल बोलकर ऐसी कितनी दुआएं होती हैं, वहां जाकर आप तू को अगर ता बना देते हैं तो फिर माना जमीन और आसमान के बराबर बदल जाता है। इसलिए पैगाम है हज हाजियों के लिए, हज पे जाने वालों के लिए, अगर छोटी भी दुआ कर रहे हो जबर जेर का ख्याल करके, अगर हिफ्ज नहीं है देख कर पढ़ो, मगर उसे गलत अल्लाह के लिए ना पढ़ो। ये मैं पैगाम दे रहा हूं, एक तुम्हारा भाई तुम्हें पैगाम दे रहा है, अल्लाह के लिए, अल्लाह के लिए। जहां तक खाने काबा का सवाल है, एक तो उस घर की फजीलत मैंने बयान कर दी, खाने काबा का जहां तक सवाल है, कुरान की बस एक आयत खाने काबा के बारे में अल्लाह ने बयान किया है। आप कहेंगे जो आयत आपने पढ़ी है 100% सही है, हमारा दिल ऐसा ही उसके बारे में मार लेता है। अल्लाह अज़्ज़ वजल खाने काबा के बारे में अल्लाह कहता है, वइज़ जअलनल बैता मसाबतन लिन्नासी व अमना, सूरह बकरा की आयत है। गौर से सुनो, ये क्या अल्लाह खाने काबा के बारे में, अब मस्जिद हराम है ना, उसके बारे में कह रहा हूं, खाने काबा के ताल्लुक से, और हमने खाने काबा को मसाबा बनाया है, अल्लाह कह रहा हमने खाने काबा को, बैतुल्लाह को हमने मसाबा बनाया है और अमन वाली जगह बनाई है। दो बातें अल्लाह की हैं, मसाबा के दो माने हैं, सवाब की जगह, वहां आप जाते हैं तो आपको सवाब मिलेगा, दूसरा उसका माना है बार बार आने की जगह। कौन सी जगह है, बार बार आने की जगह। अगर आपका दिल कभी दिल थकता नहीं है, आप हजार बार उस घर को देखिए, चेहरा ऐसे करके दोबारा देखिए, आपको उस घर में कशिश मिलेगी, क्या मिलेगी, और देखने का मन करेगा। आप इतनी मर्तबा जाइए, पहली बार फिर जब निकाह पड़ेगी आंखों से आंसू बहेंगे जरूर आपके, अल्लाह मेरे जैसे गुनहगार को इस घर में तूने पहुंचा दिया, अल्लाह अकबर। वो मसाबा है, कभी दिलों को तस्कीन नहीं मिलती है। आज देखे मेरे भाई कैसे इतनी महंगाई हो गई है, हज को जाने का इतनी कीमतें बढ़ गई हैं। अल्लाह अज़्ज़ वजल जो लोग जा रहे हैं, अल्लाह उनके रिस्क में, कमाई में खैर बरकत अता फरमाए। क्या जज्बा है लोगों में, 6 लाख 7 लाख इतना भी देकर लोग अपने घरों को बेचकर, मैं देख रहा हूं कुछ लोगों को घरों को बेचकर, एक तरफ एक कशिश है उस घर के अंदर, मगर जा रहे हैं उस घर को।
मैं देख रहा हूं, करीब से लोगों को देख रहा हूं, कहते मैं हमने बेचा है ये पैसा उसका आया है, कोई औरत आती है मुझे वरासत में ये मिला है, लेकर आकर वो कशिश अल्लाह ने उस घर के अंदर रख दी है। मेरे भाई अल्लाह उस घर का एहतराम करने की तौफीक अता फरमाए। दूसरी बात उस घर के बारे में याद रखो, ये दुनिया उसी वक्त तक रहेगी जब तक खाने काबा रहेगा, जब खाने काबा खत्म हो जाएगा दुनिया खत्म हो जाएगी, दुनिया उसी तक कायम रहेगी। साइंटिस्ट लोगों जो हमें जाहिल समझते हो, इलिटरेट कहते हो हम लोगों को और अपने आप को साइंटिस्ट समझते हो, तुमसे मेरा सवाल है, ये सारी दुनिया स्पेस में खड़ी हुई है, कोई नीचे से बेस नहीं है, कोई चीज पकड़ी हुई नहीं है, ना दाएं से ना बाएं से ना ऊपर से ना नीचे से, तुम कहते हो ये मैग्नेटिक पावर है, क्या कहते हो? मैग्नेटिक पावर है। मैं पूछता हूं इस पावर को किसने रखा है? मैं सवाल करता हूं ये मैग्नेटिक पावर ऐसे ही आ गया है? रब ने इस दुनिया को खड़ा किया है, जब तक खाने काबा रहेगा उस वक्त तक ये दुनिया रहेगी। कैसे बोलते हैं आप? कुरान में अल्लाह ने सूरह माईदा में कहा, अल्लाह ने कुरान में कहा, वो इज जालनल बैत, अल्लाह अज़्ज़ा वजल का लफ्ज है, सुभान अल्लाह, कियामल लिन्नास, कियामल लिन्नास, अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने काबतल बैतल हराम, जालल्लाहुल काबतल बैतल हराम कियामल लिन्नास, इसका माना उलमा ने यही बयान किया, खासकर हजरत इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने इसका माना बयान किया, लोगों के क्याम के लिए अल्लाह ने खाने काबा को सबब बनाया है। अल्लाह कहता है उसी वक्त तक लोग कायम रहेंगे, यह दुनिया कायम रहेगी जब तक खाने काबा रहेगा। और साथ में बुखारी की एक हदीस है, छोटी छोटी पिंडलियों वाला, कैसा लफ्ज है? छोटी छोटी पिंडलियों वाला हबशी गुलाम होगा, काले रंग का गुलाम होगा, वो आखिर में खाने काबा उसके हाथ से खत्म हो जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, पिंडलियां छोटी छोटी होंगी उसकी, दुस्वाय कतईन, हबशी गुलाम होगा, उसके हाथ से खाने काबा खत्म हो जाएगा और उसी के साथ ये दुनिया का भी खातिमा हो जाएगा। ये तो उस घर के बारे में मेरे भाई कुछ फजीलत मैंने आपके सामने कह दी। इसके बाद चले, अल्लाह अज़्ज़ा वजल अगर हज फर्ज कर दिया है तो फिर फौरन अल्लाह के लिए हज करें। ये तीसरा मेरा पैगाम आप जहन में रखें इंशाअल्लाह ताला। पांच बातें आज मैं आपके सामने कहूंगा, उंगलियों पर गिन लें। जिंदगी में कभी भी अगर ये पांच बातें आपके अंदर आ गई हैं, समझ लो मेरे ऊपर हज फर्ज हो गया है, मुझे अभी इस साल इंशाअल्लाह निकलना है, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। पांच बातें अगर आपकी जिंदगी में आ चुकी हैं, ये मत देखो उम्र क्या है तुम्हारी, बस बालिग होना शर्त है, बालिग होना शर्त है। अगर पांच बातें, बच्चे को भी हज करा सकते हैं, सवाब बाप को मिलेगा, सवाब मां को मिलेगा, मगर वो बच्चा जब बालिग हो जाएगा दोबारा उसे हज करना पड़ेगा, दोबारा उसे हज करना पड़ेगा। पांच चीजें, पहली चीज उलमा इकराम ने जो बयान की है, कैसे मालूम करें कि मेरे ऊपर हज फर्ज हो गया है? कितने लोगों को मैं देख रहा हूं ऐसी उम्र में हज को आ रहे हैं, उठ नहीं पा रहे हैं, बैठ नहीं पा रहे हैं, चल नहीं पा रहे हैं। सुभान अल्लाह, मैंने कई बार तुम्हारे सामने कहा है, एक मिसाल, बहुत बड़े आलिम, बहुत बड़े आलिम, किताबें लिखे हैं वो, पहले हज में मेरे साथ थे, हरम में पहली मंजिल पर मैं और वो असर के बाद बैठते, ईशा के बाद वापस आते, वो मुझे कहते थे बाजू बिठाकर, अब्दुल खदीर, बहुत बड़े उम्र में भी बहुत आगे हैं वो, सुभान अल्लाह अभी भी जिंदा हैं, अब्दुल खदीर, मुझे मालूम था हज जवानी की इबादत है, क्या लफ्ज, हज जवानी की इबादत है, और मुझे यकीन भी था, मैं जब यहां आया तो मुझे ऐनुल यकीन हो गया, क्या बोलते हैं लफ्ज उनके, लिखते थे ना किताबें तो वही अल्फाज हैं, जब मैं यहां आया तो मुझे ऐनुल यकीन हो गया, आंखों देखा यकीन, ऐनुल यकीन किसे बोलते हैं, आंखों देखा यकीन हो गया, क्या जी मेरे जैसा आदमी, उस वक्त इतनी भीड़ भी नहीं थी, मेरे जैसा आदमी चलकर हराम का तवाफ कर सकता है? बच्चों की जिम्मेदारियां अदा करते करते करते, उन्हें पढ़ाकर, उन्हें बड़ा बनाते बनाते, मैं उम्र के इस मरहले में आ चुका हूं, आज मेरी एक, मेरा एक पैर काम नहीं कर रहा है, मैं यहां आकर भी खाने काबा का तवाफ नहीं कर पा रहा हूं, जब तक कोई मुझे सहारा ना दे मैं खाने काबा का भी तवाफ नहीं कर सकता। सुभान अल्लाह, ये चार पांच बातें जहन में रखें, इंशाल्लाह हो सकता है, मेरे जुमा का वक्त हो चुका है, मैं अपनी बात इंशाल्लाह खत्म कर लेता हूं। पहली शर्त है हज को जाने के लिए मुसलमान होना, ठीक है। दूसरी शर्त, ये हम सब हैं अल्लाह के फजल करम से, दूसरी शर्त है अकल का होना, पागल आदमी अगर करोड़ों की भी दौलत है उस पर हज फर्ज नहीं है। तीसरी शर्त है बालिग होना, बच्चे पे हज फर्ज नहीं है। सुभान अल्लाह,
जी चौथी जो शर्त बताई गई है सुभान अल्लाह वो है आजाद होना. ये चार भी तकरीबन सब में हैं. हम आजाद भी हैं, हम बालिग भी हैं, हम आकिल भी हैं और हम मुसलमान भी हैं. चार बातें तो सब में पाई जाती हैं, समझ लो अल्हम्दुलिल्लाह. एक में हम अटके हुए हैं, एक में हम अटके हुए हैं. चार तो हम सब में मौजूद हैं, आकिल बालिग मुसलमान सुभान अल्लाह सब हैं आजाद. एक शर्त है वो है इस्तितात का होना. क्या लफ्ज है, क्या लफ्ज है? इस्तितात का होना. अगर मैं इसे जरा नहीं खोलूं तो आप मुझे नहीं छोड़ेंगे, मैं जानता हूं. नमाज के बाद मेरा गिरेबान होगा, तुम्हारा हाथ होगा. इस्तितात तो बोल दिए, उसे जरा खोल को नहीं बोले तुम्हें. हमेशा ऐसा करती तुम्हें, हदीस पूरी बोलते नहीं, आधी बोल को चले जाती जुमा छोड़ को. जी हां, इस्तितात में क्या होता है? अज़द व राहिला, जाने के लिए सवारी का इंतजाम रहना और सफर का खर्चा रहना, दो ही बातें. सफर का खर्चा हमारे पास हो और सवारी का, उस जमाने में सवारियां थी, आज टिकट है, टिकट का इंतजाम हो, सफर के लिए अखराजात हमारे पास मौजूद हो, जिसम हमारा साथ दे रहा हो. अगर कोई बहन है, कोई औरत है, गौर से सुनो मेरी बहन, गौर से सुनो, महरम का होना जरूरी है. अगर ये आ गया है तो फिर हज हमारे ऊपर फर्ज हो चुका है. नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, अगर हज तुम पे फर्ज हो चुका है, जाने में जल्दी करो. सुभान अल्लाह, जाने में जल्दी करो. नहीं मालूम कि क्या चीजें आने वाली हैं. क्या लफ्ज है नबी का, अल्लाहु अकबर. नहीं मालूम कि आइंदा हालात क्या होने वाले हैं. कोई बीमार हो जाएगा, कोई रुकावट आ जाएगी, इसलिए जब हज फर्ज हो जाए तो फौरन चले जाओ. अल्लाह से दुआ करो, अल्लाह तबारक व तआला जो इस साल हाजी हजरात जा रहे हैं, अल्लाह ताला इखलास के साथ उन्हें हज करने की तौफीक अता फरमाए. नबी के तरीके पर अल्लाह उन्हें हज करने की तौफीक अता फरमाए. हलाल माल से अल्लाह उन्हें हज करने की तौफीक अता फरमाए. तीन बड़ी बातें मैंने कही हैं, अल्लाह इखलास अता फरमाए, अल्लाह नबी का तरीका अता फरमाए, अल्लाह हलाल माल से अल्लाह उन्हें हज करने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए. अल्लाह हम में से हर भाई को अल्लाह तबारक व तआला हज की फर्जियत अदा करने की वो इस्तितात अल्लाह अता फरमाए. अल्लाह जिन लोगों ने हज कर लिया है उनके हज को अल्लाह हज मकबूल बनाए, हज मबरूर बनाए, उसमें होने वाली गलतियों को माफ फरमाए. एक बाप और एक बेटा, बाप का नाम है उमर, बेटे का नाम है अब्दुल्ला बिन उमर, दोनों सफा पे चढ़े, दोनों एहराम की हालत में है. अब्दुल्ला इब्न उमर ने उमर से कहा, बेटे ने बाप से कहा, कितनी भीड़ है, कितने हाजी इस साल आए हुए हैं. अब्दुल्ला इब्न उमर कह रहे हैं, सुभान अल्लाह, मा अक्सर अल हुज्जाज, मा अक्सर अल हुज्जाज, इस साल कितने हाजी आए हुए हैं. उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह अन बेटे को जवाब दे रहे हैं, सुभान अल्लाह, मा अक्सर अल हुज्जाज, हुज्जाज ज्यादा नहीं है, सवारी ज्यादा है मगर हाजी कम है. क्या लफ्ज है, क्या लफ्ज है? सवारी ज्यादा हैं, सवार होकर टिकट लेकर यहां बहुत सारे लोग आए हैं मगर इनमें हज करने वाले कम हैं. अल्लाहु अकबर. समझ गए आप, पूरा जुमा का खुलासा आ गया है उमर रजी अल्लाह अनहु की इस कौल के अंदर. अल्लाह हमें राकिब ना बनाए, अल्लाह हमें सवारी ना बनाए, अल्लाह हमें उसके घर का हज करने वाला बनाए. अल्लाह हमारे हजों को अल्लाह कबूल फरमाए. बशरी इंसान होने के नाते जो गलतियां हो जाती हैं, अल्लाह उन गलतियों को माफ़ फरमाए. और हर जाने वाले हाजी से मेरी गुजारिश है, उम्मत के लिए दुआ करें, इस मुल्क के लिए दुआ करें, इस स्टेट के लिए दुआ करें. मैं भी दुआ करता हूँ, अल्लाह अज़्ज़ा वजल इस उम्मत को इज्जत अता फरमाए, अल्लाह मुसलमानों को इज्जत अता फरमाए. इस मुल्क में अल्लाह अमन के साथ, अमान के साथ अल्लाह हमें जीने की तौफीक अता फरमाए. हमारे भाइयों के दिलों में जो शकूक हैं हमारे ताल्लुक से, जो डाउट्स हैं, अल्लाह उसे दूर फरमाए. अल्लाह मोहब्बत के साथ इसी मुल्क में हमें अल्लाह जीने की तौफीक अता फरमाए. अल्लाह ताला हर वो आदमी जो मजबूर है, अल्लाह उसकी मजबूरी को दूर फरमाए. जो परेशान हाल है, अल्लाह उसकी परेशानियों को दूर फरमाए. जो कर्ज में डूबा हुआ है, अल्लाह उसके सर से कर्ज के बोझ को अल्लाह दूर फरमाए. जो जिम्मेदारियों के बोझ तले दबा हुआ है, अल्लाह उसे इतनी ताकत दे वो अपनी जिम्मेदारियों से सुबुकदोश हो सके. जो भी आदमी तौहीद से दूर है, ये सबसे बड़ी दुआ है मेरे भाई, जो भी मेरा भाई तौहीद से दूर है, अल्लाह उसे तौहीद की दौलत अता फरमाए, अल्लाह उसे तौहीद की दौलत अता फरमाए. जो भी मेरा भाई शिर्क में डूबा हुआ है, बिदात में डूबा हुआ है, कबर परस्ती में डूबा हुआ है, अल्लाह उस बीमारी से उसे बचा ले. अल्लाह उसे इत्तिबाए सुन्नत की तौफीक अता फरमाए. अल्लाह हर मुसलमान को ऐसे अमल की तौफीक अता फरमाए जिससे अल्लाह राजी हो,
وہ نبی کے طریقے پر ہو اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ورب حلیم.